अगर बालकनी में कपड़े सुखाना बहुत बुरा लगता है तो आप क्या कर सकते हैं? 1. बालकनी के ऊपर एक क्षैतिज कपड़े सुखाने का रैक बनाएं। 2. बालकनी की चौड़ाई के अनुसार नीचे एक चलने वाली कपड़े सुखाने की छड़ बनाएं। जब उपयोग में न हो तो इसे एक तरफ धकेल दें ताकि जगह न घेरे। एक तह दरवाजा लगाएं और पर्दे लगाकर इसे पूरी तरह से ढक दें। दूसरी तरफ ऊपर एक दीवार अलमारी बनाएं और नीचे कपड़े धोने का कैबिनेट डिजाइन करें जिसमें वॉशिंग मशीन फिट हो ताकि एक प्रैक्टिकल लॉन्ड्री एरिया बन सके। बिस्तर के नीचे बड़ा गड्ढा खोदने के कारण मैंने एक सीढ़ीदार बिस्तर का तख्ता बनाया और बाहर एक बड़ा गद्दा रखा जिसमें सुरक्षा रेलिंग लगी हुई है ताकि सोना सुरक्षित हो सके। दूसरा, मैंने उस पर स्नैक्स और खिलौने रखे और एक छोटी टेबल लैंप लगाई ताकि रात को अंधेरा रहे। तीसरा, मैंने खिड़की के पास सीढ़ियों के साथ एक स्टोरेज रूम बनाया ताकि सामान आसानी से रखा और निकाला जा सके। चौथा, एक दीवार के साथ अलमारी बनाई जिसमें सभी कपड़े और रजाई रखी जा सके। इसमें एक फुल लेंथ शीशा लगाया है। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो।